हेलो फ्रेंड्स, मैं हरमीत थापर हैशटैग इंडियन किचन विद माय मॉम चैनल में आप सब लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं बेसन का शीरा। सर्दियों में खांसी जुकाम हो या ठंड ज़्यादा हो या मीठा खाने का मन करे तो आप इस आसान रेसिपी को तुरंत बनाकर सारे परिवार को दे सकते हैं। बस ध्यान रखें इसे पीकर बाहर हवा में ना जाए। तो चलिए शुरू करते हैं इस आसान और टेस्टी रेसिपी को बनाना। बेसन का शीरा बनाने के लिए 1 कप बेसन लेंगे और कढ़ाई में डाल देंगे। लगातार चलाते हुए कम आंच पर भून लेंगे बेसन को। अभी कढ़ाई में घी नहीं डाला है, बिना घी डाले ही हम इसे भून रहे हैं। आप चाहें तो पहले कढ़ाई में घी डालें और फिर इसे भून सकते हैं। और देखिए अब खुशबू भी आनी शुरू हो गई है और धीरे धीरे इसका कलर भी चेंज होता जा रहा है। तो अब हम इसमें डाल देंगे 1 चम्मच देसी घी। आप चाहें तो 3 से 4 चम्मच घी भी डाल सकते हैं इसमें, पर हम कम ही घी डालेंगे। अभी बेसन को और ज़्यादा भूनेंगे। इसका कलर चेंज होना चाहिए, ब्राउन हो जाना चाहिए। ये देखिए कलर चेंज होता जा रहा है, काफ़ी चेंज हो गया है कलर। खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे दूध। दूध हमने पानी को मिला कर लिया है, आधा दूध आधा पानी लिया है। पूरे 3 कप लिए हैं दूध। पानी मिक्स करने के बाद दूध डालते समय ध्यान रखें, लगातार चलाते रहें। थोड़े बहुत लम्स पड़ भी सकते हैं तो उन्हें हम कड़छी से मैश करते हुए सही कर देंगे, ठीक कर देंगे। आप इसमें पूरा दूध भी डाल सकते हैं, सिर्फ दूध यानी, या सिर्फ पानी भी डालकर बना सकते हैं। शीरे को हेल्दी रखने के लिए अब इसमें डाल देंगे 1 कटोरी शक्कर। आप चाहें तो चीनी या शुगर पाउडर भी डाल सकते हैं। इसमें आप 1-2 चुटकी हल्दी और काली मिर्च भी डाल सकते हैं। अब इसमें डाल दिए मोटी इलायची 1 क्रस्ट। अभी इसको थोड़ा सा और थिक करेंगे, थोड़ा सा उबाल लेंगे। और बस ध्यान रखें कि इसको पीने के बाद आपने बाहर हवा में नहीं जाना है। ठंड से, खांसी जुकाम से काफ़ी राहत मिल सकती है आपको इससे। वैसे भी ये बहुत टेस्टी बनता है, आप सर्दियों में इसे वैसे भी इंजॉय कर सकते हैं। अब ये काफ़ी थिक हो चुका है, गैस का स्विच ऑफ कर देते हैं। आप चाहें तो इसे थोड़ा और थिक कर सकते हैं। नीचे उतार लेंगे और बाउल में डाल देंगे, शिफ्ट कर देंगे। अब इस पर थोड़े से ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे और गर्मा गर्म सर्व कर देंगे। ये बहुत ही डिलीशियस और टेस्टी बना है, इसे घर में जरूर बनाएं। थैंक्स फॉर वॉचिंग, गॉड ब्लेस यू ऑल। प्लीज लाइक, शेयर, कमेंट, सब्सक्राइब। बाय, हैव अ ग्रेट डे। स्टे फिट, हेल्दी, स्ट्रॉन्ग, ब्लेस्ड, हैप्पी एज ऑलवेज। सुखी रहें, स्वस्थ रहें, खुश रहें और हमारी वीडियोस को देखते रहें। बाय।